फैमिली, वेलकम टू फाशास कुकिंग। तो मैं आज बनाने जा रही हूँ चिकन ग्रेवी। इसके मेरे इंग्रेडिएंट है चिकन, जिसको ऑलरेडी ये जो मसाले जिसमें हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, गरम मसाला, चिकन पाउडर, सॉल्ट और जिंजर गार्लिक पेस्ट और कर्ड जिसको मैं अभी मैरिनेट करूँगी। और ये मेरे दूसरे इंग्रेडिएंट है अनियन, टमाटोज, चिली, पोटैटो। लेट्स स्टार्ट विद द प्रोसीजर। ये रेडी हो गया है और हम इसे सर्व करेंगे। हेलो, वेलकम बैक। तो ये देखिए चिकन ग्रेवी बनके रेडी हो चुकी है, जो मैंने डिफरेंट स्टाइल से बनाई हूँ। बहुत अच्छी बनी है। आइए फाशा के साथ खाने। इसको मैंने सर्व की हूँ राइस के साथ, छाछ, सैलेड लीव्स। अगर आपको मेरे रेसिपीज़ और मेरे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं टेस्टी टेस्टी रेसिपी के साथ।